दोस्तों अगर आपको भी इंस्टाग्राम जब रील्स प्ले वगैरह करते हो, अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, अगर आप रील्स को प्ले वगैरह करोगे, वहाँ पर आपको ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है या फिर वहाँ पर आपको साउंड वगैरह नहीं आ रहा है, रील्स वगैरह आप अपने रील्स को एक्सचेंज वगैरह का भी कर देगा, मतलब आपने बहुत सारी रील्स को ऊपर नीचे भी करने देखा, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व वगैरह नहीं हो पड़ी। दोस्तों ये प्रॉब्लम अभी सभी के साथ में देखने को हो रही थी, तो मेरे साथ भी हो चुकी थी। मैंने सोचा कि कुछ इंस्टाग्राम का बग वगैरह होगा तो यहाँ पर शायद ऑटोमेटिक प्रॉब्लम फिक्स वगैरह हो जाएगी, लेकिन दोस्तों मुझे जो है 1 वीक से ऊपर हो चुका। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो है 3 से 4 टिप को फॉलो वगैरह करा। दोस्तों वो 3 से 4 टिप आपको बताना चाहता हूँ कि आप उनको भी फॉलो वगैरह करके आपकी इस प्रॉब्लम को इजीली आप सॉल्व वगैरह कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट से आज शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है ऋषि और आप देखें कृषि। दोस्तों आज जो है बैकग्राउंड थोड़ा नॉइज आ ही सकता है, जैसे कि कुछ पटाखे वटाखे चल रहे हैं, क्योंकि आज जो गणेश चतुर्थी है यहाँ पर दोस्तों आसपास थोड़ा सा माहौल गणेश चतुर्थी का है, तो यहाँ पर दोस्तों इस कारण से आपको थोड़ा बैकग्राउंड थोड़ा मैनेज वगैरह कर लेना है। चलिए दोस्तों अब बात करें दोस्तों आपको कैसे सॉल्व करना है आपकी प्रॉब्लम को। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम का अपडेट चेक करना है। दोस्तों आप सभी जानते हैं इंस्टाग्राम का अपडेट जो है बहुत जल्दी जो आते जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में दोस्तों आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम, और दोस्तों यहाँ पर आपको इसका अपडेट वगैरह चेक कर लेना। तो मैंने इसका जो है पहले से अपडेट वगैरह कर रखा है, और दोस्तों मैंने साथ ही में इसका जो बीटा वर्जन ज्वाइन करा, तो बीटा वर्जन दोस्तों यहाँ पर अपडेट जो बहुत जल्दी जल्दी मिलते हैं, और जितने इसके सारे जो फीचर्स वगैरह लॉन्च होते हैं तो धीरे धीरे वो बीटा वर्जन के ऊपर ही जो टेस्ट वगैरह किए जाते हैं। मुझे तो ये पता है बीटा वर्जन का ये मतलब होता है, बाकी को मतलब मुझे नहीं पता कि बीटा वर्जन का क्या मतलब होता है। दोस्तों यहाँ पर आपको इसका अपडेट चेक करना है। मैंने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरे को दिखा रहा है अनइंस्टॉल, दूसरे दिखा रहा है ओपन, तो मतलब मैंने इसको सीधा अप टू डेट वगैरह करके रखा। तो आपको भी यहाँ से अपडेट वगैरह लेटेस्ट कर लेना है। मैंने इसको अपडेट वगैरह कर लिया। दोस्तों अगर अपडेट करने है दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स वगैरह नहीं होती, तो आपको एक काम करना दोस्तों, आपको इंस्टाग्राम को रिपोर्ट वगैरह कर देना है। तो यहाँ चलते से हम खोलते अपना इंस्टाग्राम। दोस्तों इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको आना प्रोफाइल पे, और दोस्तों अगर आपने मुझे फॉलो वगैरह नहीं करा तो सिंपली भाई फॉलो वगैरह करो अपने भाई को। ये मेरा यूज़र नेम मिस्टर26, इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिंपली लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर आ जाओगे, सिंपली फॉलो नाम पे क्लिक करके मुझे फॉलो वगैरह कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपको 3 लाइन पे क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग, यहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पर जाना दोस्तों आपको मिलेगा हेल्प, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको लिखेगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम। आपको एक प्रॉब्लम इसको रिपोर्ट वगैरह कर देना है। यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से होगा। दोस्तों आपको ये चाहिए, यहाँ पर इसको ऐसा कर देना है, और यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम। आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करो दोस्तों यहाँ पर कुछ टाइम लोडिंग वगैरह ले सकता है, और यहाँ पर दोस्तों एक ऑटोमेटिक स्क्रीनशॉट अटैच हो जाएगा। तो सिंपली आपको इसको हटा देना है, और दोस्तों यहाँ पर आपको टेक स्क्रीनशॉट पे क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको बैक आ जाना है, और रील्स वाले ऑप्शन पर आ गया। दोस्तों आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना कोई सा, जैसे एग्जाम्पल के ये लीजिए, एक रैंडम रहना उनको कहाँ आडियो सुनने पड़ रहा है, ताकि हमारा मतलब अपनी जो प्रॉब्लम वगैरह बता रहे हैं। कुछ एक रिपोर्ट टाइप वगैरह कर देना, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको ये रिपोर्ट जो है लिख देना, मैंने जैसे कि लिखा है डियर इंस्टाग्राम टीम, इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट आई एम फेसिंग रील्स ऑडियो प्रॉब्लम लास्ट 4 to 5 days। मतलब दोस्तों मेरा 4 से 5 दिन की प्रॉब्लम जो फेस वगैरह कर रहा था कंटिन्यूसली। यहाँ पर जितने दिन से आप प्रॉब्लम फेस वगैरह कर रहे हैं, आपको यहाँ पर टाइम वगैरह डाल दे रहे हैं, 1 घंटे से कर रहे हो, 2 घंटे से, या फिर 4 दिन से, 5 दिन से, या फिर 15-20 दिन से आपको सारी प्रॉब्लम वगैरह हो रही है। यहाँ पर आपको लिख देना है और प्लीज़ सॉल्व दिस प्रॉब्लम एज सुन एज पॉसिबल। दोस्तों यहाँ पर आपको से लिख के यहाँ पर आपका यूज़र नेम वगैरह डाल देना है, यूज़र नेम करके, और मेल आईडी वगैरह आपको डाल देना है, और यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे नेक्स्ट आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपकी जो प्रॉब्लम वगैरह होगी रील्स वाली, वो इंस्टाग्राम को सबमिट वगैरह हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर फिर कुछ ही घंटों में जो आपकी रील्स की प्रॉब्लम जो फिक्स वगैरह कर दी जाएगी, और आपको जो रील्स का जो साउंड वगैरह नहीं आ रहा था वहाँ पर दोस्तों आपकी आ जाएगा साउंड वगैरह, और यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी। दोस्तों आज की वीडियो में इतनी उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो से। दोस्तों अगर वीडियो लाइक रखना, चैनल में सब्सक्राइब भी रखना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले तक, जय वंदे मातरम।